बाली कहते प्रभु मुनि लोग जन्म जन्मांतर यत्न करते हैं, जन्म जन्म मुनि जतन कराही क्या अंतराम कही, लेकिन आवत नहीं। मुनि लोग जीवन भर यत्न करते हैं कि अंत समय मुख से राम निकल जाए, नहीं निकलता। जन्म जन्म मुनि जतन करा, जन्म जन्म मुनि जतन करा, जन्म जन्म मुनि जतन करा। अंतराम कहि आवत बाली कहते प्रभु मैं आपसे ये नहीं कहता कि आप मुझे अगले जन्म में मनुष्य बनाइए, ना, मैं तो एक ही प्रार्थना करता हूं प्रभु कि आप मेरे कर्म का अवलोकन करिए, आप हिसाब लगाइए, गणित भाग करिए प्रभु, मैंने जो कर्म किया है पाप पुण्य उसका हिसाब लगाइए और उस हिसाब से जिस जोनी में मेरा जन्म होना चाहिए हमको वहीं भेजिए। सूकर बनने वाला हो तो मुझे सूकर बनाइए, मैं कुत्ता बनने वाला हूं तो कुत्ता बनाइए, नाली का कीड़ा बनने वाला हूं तो कीड़ा बनाइए, लेकिन मेरी प्रार्थना है जे ही जोनी जन्मऊ करम बस तहर राम पद अनुराग। एक आशीर्वाद दीजिए नाथ, जिस योनि में भी मेरा जन्म हो उस योनि में जाने के बाद आपके श्री चरणों के प्रति मेरा प्रेम दिन रात बढ़ता जाए प्रभु, इसके अलावा हमें आपसे कुछ नहीं चाहिए। भगवान ने कहा दिया बाली, कहा प्रभु अभी रुकिए रुकिए, अभी एक और बात है, कहां गया मेरा बेटा हो, अंगद कहां गया। अंगद बोला जी बाबूजी, बोला इधर आओ। कहते हैं प्रभु यह तनाया मम सम बिनाया बल कल्याण प्रद प्रभु लीजिए। प्रभु ये हमारा लड़का है, इसका नाम है अंगद, मेरे समान बलवान है, विनयवान है, प्रभु मैं इसका पिता हूं, मेरे मरने के बाद इसका क्या होगा नाथ, मैं जानता हूं कि आपके शरण में जो आ जाए आप उसका कल्याण करते हैं, रघुनाथ जी आप मेरे बच्चे को अपने पास रख लीजिए। कल्याण प्रद प्रभु लीजिए। आगे सुनिए, बाली कहते प्रभु हम बानर हैं, बानर का स्वभाव चंचलता से भरा है,
मैं जानता हूँ इसको, लड़का हमार है ना, ये चंचल है, वानर है, स्वभाव भागने का है, आपके पास रहेगा लेकिन भाग भाग के इधर उधर जाता रहेगा, इसलिए ये आपको नहीं पकड़ पाएगा। इसलिए मेरी आपसे प्रार्थना है, गही बाह आप ही इसका हाथ पकड़े रखिए, सुर नर नाह आपन दास अंगद की। नाथ जी आप ही इसको पकड़ के इसको अपना दास बना लीजिए, आप मेरे पुत्र अंगद को दास बनाइए ना। बाली का जीवन कैसा भी हो माई बाप नहीं पता, लेकिन एक बात यह अवश्य पता है कि बाली श्रेष्ठ पिता अवश्य था। माई बाप वही पिता श्रेष्ठ पिता है जो अपनी जीते जी अपनी संतान को भगवान का भक्त बना के चला जाए, वो धरती पर श्रेष्ठ पिता है।